बॉलीवुड में अपनी एक्टिंग, डायलॉग और राइटिंग का लोहा मनवाने वाले अभिनेता कादर खान तबीयत खराब होने की वजह से कनाडा के अस्पताल में भर्ती है। 81 साल के कादर खान को सांस लेने में दिक्कत हो रही थी, जिसके बाद वे कोमा में चले गए हैं। फिलहाल उन्हें बाईपेप वेंटिलेटर पर रखा गया, लेकिन रविवार यानी 23 दिसंबर 2018 देर रात ऑल इंडिया रेडियो के एक ट्वीट ने सभी को हैरान कर दिया। AIR के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से कादर खान के निधन की खबर दी गई। AIR ने कादर खान की फोटो के साथ ट्वीट किया कि सुप्रसिद्ध चरित्र अभिनेता, संवाद लेखक कादर खान अब हमारे बीच नहीं रहे। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे। इस ट्वीट के बाद फैंस कादर खान को श्रद्धांजलि देने लगे। बहुत से लोगों ने इस खबर को सही मान लिया था, यहाँ तक कि कई न्यूज वेबसाइट्स ने इस खबर को चलाया। इस खबर के तेजी से फैलने के बाद कादर खान के बेटे सरफराज सामने आए और खबर की सच्चाई के बारे में बताया। उन्होंने PTI को बताया कि ये सारी खबरें झूठी है, अफवाह है। उनके पिता अभी अस्पताल में भर्ती है और उनका इलाज चल रहा है। सरफराज खान ने इससे पहले मीडिया को बताया था कि PSP के कारण ब्रेन से ऑपरेटेड होने वाली एक्टिविटीज बुरी तरह से प्रभावित हुई है। सांस लेने में तकलीफ होने के कारण डॉक्टर ने उन्हें बाईपेप वेंटिलेटर पर रखा है। इसी के साथ ही डॉक्टरों को उनके निमोनिया के भी लक्षण दिखाई दे रही हैं। बता दें कि कादर खान पिछले कई दिनों से कनाडा में अपने बेटी के साथ रह रही हैं।